फ्रेंड्स, विश यू स्पार्क टाइम एंड मैं आपको मकर संक्रांति के त्योहार की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। फ्रेंड्स, उत्तरायण एक पर्व है खुशियां मनाने का, पतंग उड़ाने का। पर मैं आपकी 5 मिनट लेना चाहता हूं और मैं आशा रखता हूं कि आप ये वीडियो एंड तक देखेंगे और हर एक के साथ ये वीडियो शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, अभी फिलहाल जब हम थोड़ा ध्यान दें तो हर 2-3 महीने में एक नेचुरल कैलामिटी के बारे में हम सुनते हैं। आजकल जंगलों का जलना भी बहुत फ्रीक्वेंट हो चुका है। पहले अमेज़न के जंगलों का जलना, फिर अभी थोड़े दिनों पहले ऑस्ट्रेलिया के जंगलों का जल जाना, काफी सारे एनिमल्स की डेथ हो जाना। इस भारी प्रकार से जो एनवायरनमेंट को अफेक्ट हुआ है, आप सोचते हो इससे हमें कुछ नहीं होने वाला, तो आप गलत हो। इससे बहुत भारी इंपैक्ट हम सबकी डेली लाइफ के ऊपर पड़ने वाला है। पर फ्रेंड्स, हम उसे तो नहीं रोक पाए। हम ऐसे बड़े बड़े जो फॉरेस्ट फायर होते हैं उससे तो नहीं रोक पाए। पर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हो उसके बाजू में आपको दूसरा एक मिल रहा है, राइट? उसके बाजू की स्क्रीन में, जिसे हम रोक सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, ये हमारे पतंग उड़ाने से नहीं होता, ये हमारे पतंग को जैसे तैसे उड़ाने से होता है, विदाउट एनी काइंड ऑफ कॉशन व्हेन वी फ्लाई द काइट्स। तो ये होता है। और फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में आपको कभी ये नहीं कहूंगा कि आप उत्तरायण को सेलिब्रेट करना छोड़ दीजिए। बेशक सेलिब्रेट कीजिए, बट एट द सेम पॉइंट ऑफ टाइम मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक सही ढंग से अगर सेलिब्रेशन किया गया तो हमारा सेलिब्रेशन किसी और के लिए जान लेने वाला नहीं बनना चाहिए। एंड फ्रेंड्स, हम कितना डैमेज करेंगे एनवायरनमेंट को, नाउ इट्स अ टाइम टू स्टॉप दैट। सो फ्रेंड्स, दिस इज अ वीडियो टारगेटिंग कि कैसे हम उत्तरायण का सेलिब्रेशन कर सकते हैं, बिकॉज एज वी ऑल नो दैट मकर संक्रांति इज अ festival of enjoyment, flying high kites, do all that things, friends. I don't tell you to stop it, but yes friends, with a caution. Friends, फास्ट मैं आपको बताता जाऊं तो एक फ्रेंड्स, आपके पतंग उड़ाने का सही समय होना चाहिए। जैसे कि कभी भी अर्ली इन द मॉर्निंग, सुबह जल्दी जल्दी जो हम उठ के पतंग उड़ाते हैं वो नहीं करना चाहिए, बिकॉज फ्रेंड्स दैट इज द टाइम जब पंछी अपने घर से बाहर उड़ते एंड दे फ्लाई सो फ्रीली, बिकॉज उन्हें कभी ये टाइम पे कोई डिस्टर्बेंस नहीं मिलता। बट फ्रेंड्स, उत्तरायण के टाइम पे अगर हम गलत पतंग चढ़ाते, इस समय पे पतंग उड़ाते, तो इससे काफी नुकसान उनको हो जाता है। एंड फ्रेंड्स, दूसरा समय है इवनिंग टाइम, राइट? सनसेट टाइम, बिकॉज तब फ्रेंड्स वो समय होता है पंछियों का बाहर से अपने घर आने का। उस समय पे भी अगर आप पतंग ना उड़ाए तो ये बहुत फेवरेबल होगा हमारी मदर नेचर के लिए। सो फ्रेंड्स, दो चीज का ध्यान रखना, सही सुबह जल्दी पतंग ना उड़ाए और शाम को सनसेट के वक्त पतंग ना उड़ाए। दूसरा फ्रेंड्स, जितना नुकसान पतंग उड़ाते वक्त हमारी डोरी से नहीं होता, उससे काफी 3-4 गुना ज्यादा नुकसान हमारी छोटी सी बेदरकारी के कारण होता है। वो ये कि हम जो डोरियां होती है उसे कोई भी जगह डाल देते हैं। इसके कारण फ्रेंड्स क्या होता है, उस डोरी में जो स्मेल होती है, राइट, उस धागे में जो स्मेल होती है, उसे स्मेल करके बर्ड्स उसके अंदर खाना खोजने आते हैं और वो अंदर ट्रैप हो जाते हैं। जैसे वो अंदर ट्रैप हो जाता है, वो बाहर निकलने के लिए और अपने पंख फड़फड़ाते हैं और इसके कारण क्या होता है, वो और फंसते जाते। आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो फ्रेंड्स। एंड बाद में जानवर उसे, आई कैन नॉट डिस्क्राइब दैट, यू कैन वेरी वेल अंडरस्टैंड माई फीलिंग्स। सो मैं आपको एक दूसरी रिक्वेस्ट करता हूं कि आप आपके टेरेस पे एक छोटा सा बैग लगा दीजिए, वहां बैग रखिए और जितनी भी डोरियां हो, राइट, उसे फिलअप करके उस बैग के अंदर डाल दीजिए। और आपके टेरेस पे जितने भी लोग हैं उन सबसे ये छोटा सा निवेदन कीजिए, और वो ना करे तो आप जैसे देखो, आप तुरंत वो डोरियों को बैग के अंदर डाल दीजिए। फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। दूसरा फ्रेंड्स, हम कई बार ऐसा करते हैं कि हम पतंग उड़ा रहे, अगर हमारा पतंग कट जाए तो हम डोरी वापस खींचते ही नहीं है, हम उसे वैसे ही लटकते देते, हम अपने पास से डोरी को तोड़ देते एंड फिर नया पतंग बांध के हम उड़ाने लगते हैं। फ्रेंड्स, इतनी जल्दी पतंग उड़ाने की कंपटीशन में आप सोच नहीं पाओगे, पर काफी सारे बर्ड्स हमारे द्वारा वैसी रखी गई डोरियों के अंदर फंस जाते हैं। आप स्क्रीन के ऊपर भी देख पा रहे हो, मैंने कुछ फोटोग्राफ्स रखे हुए हैं। सो फ्रेंड्स, आपसे निवेदन कि वो सारी डोरी वापस खींच लीजिए, उसे वहां पे लटकती मत रहने दीजिए एंड उसे वापस से एक बैग में रख दीजिए, जिसको आप उत्तरायण के बाद जला के डिस्ट्रॉय कर सकते हो।
यही नहीं फ्रेंड्स, कई बार हम देखते हैं कि कुछ जगह पे डोरियां लटकी हुई होती है जिसके अंदर काफी सारे बर्ड्स लटक जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप उत्तरायण के टाइम पे कहीं पे भी जाते हो और आपको कोई भी जगह पे अगर स्ट्रिंग्स, डोरियां लटकती हुई दिखे, तो 2 मिनट निकाल के उन डोरियों को अपने पास नीचे उतार के रख दीजिए, जिससे बर्ड्स उसके अंदर फंस ना जाए। बिकॉज फ्रेंड्स, जैसे हमारी फैमिली होती है या हम किसी फैमिली के मेंबर है, वैसे उनकी भी फैमिली होती है और वो भी कोई फैमिली के मेंबर होते हैं। प्लस फ्रेंड्स, हम जो प्लास्टिक की स्ट्रिंग्स यूज करते हैं, जो चाइना की स्ट्रिंग्स यूज करते हैं, जिसमें ग्लास पाउडर से उसे पूरा रंगा जाता है, फ्रेंड्स बिलीव मी, ये डोरियां इतनी शार्प होती है, कई बार आपने महसूस किया होगा, आप अगर पतंग उड़ा रहे हो तो आपकी उंगली कट जाती है, तो आप एक फील लीजिए खाली कि अगर ये उन पंछियों के, उस अबोल पंछियों के जब पंख को लगता है, उनके पंख कट जाते हैं फ्रेंड्स, आप समझ सकते हो जैसे हमारे हाथ पैर कट जाए तो हम अपंग हो जाते हैं, वैसे फ्रेंड्स उनके तो 2 ही पंख होते हैं जो उनका सहारा होता है पूरी लाइफ जीने के लिए, उससे हमारी डोरी चीर चीर कर देता है। दिस शुड बी अवॉइडेड फ्रेंड्स। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर और भी कुछ पिक्स दिखा रहा हूं, काफी सारे पिक्स एंड वीडियो फुटेजेस मेरे पास थे, पर वो देखते मैं नहीं देख पाया था, तो मैंने सोचा कि नहीं यार फ्रेंड्स, आप तो मेरे इंटेलेक्चुअल व्यूअर हो, आपको इतना भी बता दिया जाए तो भी आप बेशक प्रिकॉशंस लोगे। प्लस फ्रेंड्स, दिवाली के टाइम पे अगर आप पटाखे जलाते हो तो वो थोड़ी भी सही बात है, पर फ्रेंड्स उत्तरायण के टाइम पे भी पटाखे हम कितना डैमेज करेंगे हमारे एनवायरनमेंट को, मुझे पता नहीं चल रहा। तो फ्रेंड्स, हो पाए तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि एटलीस्ट उत्तरायण टाइम पे तो हमें फायर क्रैकर्स को जलाना अवॉइड करना चाहिए। प्लस फ्रेंड्स, हम जो चाइनीज तुक्कल यूज करते हैं, नो डाउट इट हैज ऑसम व्यू व्हेन वी फ्लाई देम, बट फ्रेंड्स थोड़ी सी हमारी गैर जिम्मेदारी के कारण कई बार काफी सारी जगह पे आग लगती है, वो तुक्कल पेड़ों पे गिरती है, जैसे वो पेड़ पे गिरती है, राइट, जो नेस्ट पंछियों के बने हुए होते हैं, वो आप फ्रेंड्स जानते हो ड्राई ग्रास से बने होते हैं, वो तुक्कल के कारण वो जल जाते हैं। फ्रेंड्स, आप समझ सकते हो शाम के टाइम पे जब हमें तुक्कल उड़ाते हैं तो पंछियां अपने घोंसले के अंदर होती है, अपने छोटे छोटे बर्ड्स, बेबी बर्ड्स के साथ, एंड आपकी एक छोटी सी तुक्कल का एंजॉयमेंट अगर उनका घर जला दे तो फ्रेंड्स आप समझ सकते हो, मैं आपको बता नहीं पा रहा, पर वो कितना दर्दनाक होगा उस बर्ड्स की फैमिली के लिए। तो फ्रेंड्स, वी कैन अवॉइड दिस। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने के पीछे का उद्देश्य सिर्फ मेरा बर्ड्स और एनवायरनमेंट्स को बचाना भी नहीं था, आपकी सेफ्टी का भी था। तो आप फ्रेंड्स जब पतंग उड़ा रहे हो तो प्लीज मफलर का यूज कीजिए, राइट, एंड स्पेशली व्हेन यू आर ड्राइविंग, right, you should be cautious of using the helmet, of using the muffler below the helmet so that डोरी फंस ना जाए। और आप काफी सारे प्रिकॉशंस आज आप ले सकते हो, जिस प्रकार से आप प्रिकॉशन लेना चाहो लो, पर ड्राइव सेफ व्हेन यू आर ड्राइविंग ड्यूरिंग द उत्तरायण, बिकॉज लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ एक्सीडेंट्स टेक्स प्लेस। एंड आखिर में, अंत में, जस्ट 2 मिनट मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूं कि आप को जब भी कोई भी प्रकार का बर्ड इंजर्ड मिले तो 2 मिनट आप उसके साथ ठहरिए, उसे कुछ खाना या पीने देने की कोई जरूरत नहीं है, कुछ पानी पिलाने की जरूरत नहीं है, आपको कोई पैनिक या शाउट करने की जरूरत नहीं है, आपको एक छोटा सा काम करना है, हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर देना है। फ्रेंड्स, हेल्पलाइन नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक के तौर पे दिए गए, आप कोई भी नंबर को कॉल कीजिए। देयर आर n नंबर ऑफ नंबर्स दैट माइट बी फॉरवर्डिंग ऑन योर व्हाट्सएप, आप कोई भी नंबर पे कॉल कीजिए, पर जस्ट कॉल अ हेल्पलाइन नंबर एंड जस्ट वेट फॉर सम टाइम विद दैट बर्ड, फॉलो दैट बर्ड। बिकॉज कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, हेल्पलाइन से टीम आ जाती है पर वो बर्ड तब तक कहीं गायब हो गया होता है, ऐसा ना हो। पर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, जस्ट बी विद दैट पर्टिकुलर बर्ड। प्लस मैं क्यों आपको बर्ड के साथ रहने के लिए कहता हूं, बिकॉज कई बार ऐसा होता है कि कुत्ते या वो उस बर्ड को डैमेज कर देंगे, ऐसा ना हो, इसके लिए खाली आप उस बर्ड के साथ बने रहिए। आपकी 10-15 मिनट आपने जो स्पेंड की, वो उस बर्ड की लाइफ बचा सकता है। जैसे आप बर्ड को देखते हो, कुछ नहीं करना है, हेल्पलाइन नंबर को कॉल कर देना है फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में नंबर्स दिए, वो या और कोई भी नंबर जो बर्ड्स हेल्पलाइन का हो, वो आप सेव कर दीजिए, बिकॉज योर वन कॉल फ्रेंड्स, योर वन कॉल कैन सेव द लाइफ ऑफ द बर्ड्स। सो फ्रेंड्स, रियली फ्रॉम द बॉटम ऑफ द हार्ट आई थैंक यू कि आपने यहां तक वीडियो को देखा। एंड फ्रेंड्स, रियली मैं चाहता हूं इस वीडियो के लिए कि आप ये वीडियो जरूर अपने हर एक फ्रेंड्स के साथ सोशल मीडिया पे, हर एक जगह पे इतना स्प्रेड कीजिए जिससे एनवायरनमेंट और अब डैमेज होने से रुक जाए। सो फ्रेंड्स, प्लीज रिमेंबर,
दैट यू एंजॉय द उत्तरायण, कोई दिक्कत नहीं है, बट फ्रेंड्स नॉट एट द कॉस्ट ऑफ एनवायरमेंट एंड योर सेफ्टी। सो फ्रेंड्स फास्टली अगर मैं आपको बता दूं तो प्लीज ध्यान रखना, सुबह जल्दी पतंग मत उड़ाना, शाम को पतंग मत उड़ाना। शाम यानी सनसेट के समय पे पतंग उड़ाते वक्त डोरिया जो होती है वो एक जगह इकट्ठी करके रखना, डोरिया लटकने मत देना, और हो पाए तो कम स्ट्रॉन्ग डोरी का उपयोग करना। चाइनीज डोरी को तो ऑब्वियसली आप अवॉइड करना। सो फ्रेंड्स अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हो और आप मेरे चैनल पे हो तो लेट मी जस्ट इंट्रोड्यूस यू माई सेल्फ सीए फैनिल शाह। मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूं और मेरी चैनल है फेनिल स्पार्क जो यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम सभी जगह पे आप देख पा रहे हो स्क्रीन के ऊपर। आप उसे लाइक कर सकते हो और आपको काफी सारी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहेगी। सो फ्रेंड्स लेट्स दिस अ परफेक्ट टाइम टू कनेक्ट। लेट्स कनेक्ट ऑन सोशल मीडिया बाय दिस फेनिल स्पार्क। एंड आपको कोई भी प्रकार की हेल्प चाहिए, कोई भी बात मुझे बतानी हो, यू कैन ऑलवेज personally communicate to me on my personal numbers. This are on the screen. So thank you again for watching. Wish you tons and tons of happiness, positive vibes, and वापस से आपको मकर संक्रांति के त्योहार की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका ये त्योहार बहुत ही बढ़िया बना रहे, पर अगेन आई एम सेइंग आपकी खुशियां मनाने का तरीका कभी किसी के लिए जान लेने वाला नहीं बनना चाहिए। एंड दैट्स द इंटेंशन ऑफ दिस वीडियो। प्लीज डोंट फॉरगेट टू शेयर दिस वीडियो, प्लीज लाइक इट, कमेंट इट। थैंक यू।